कैसे है नॉइस की नई स्मार्ट वॉच नॉइस कलर फिट अल्ट्रा बर्स्ट। तो आज इस वीडियो में हम देखेंगे इसके कुछ स्पेसिफिकेशन। सबसे पहले बात करते हैं इस वॉच के डिस्प्ले की। तो यहाँ पे आपको 1.75 इंचेस का IPS LCD डिस्प्ले देखने को मिलने वाला है, जो कि एक बहुत ही अच्छा और बड़ा डिस्प्ले है। 3011 का पिक्सल पर इंच का मिलने वाला है। पिक्सल 320x360 का पिक्सल रेजोल्यूशन मिलने वाला है। अब बात कर लेते हैं इसके कुछ सेंसर्स की। तो हार्ट रेट सेंसर, SpO2 सेंसर, स्ट्रेस मॉनिटरिंग, 100+ स्पोर्ट्स मोड जो कि सारे वॉच में है, ब्लूटूथ कॉलिंग मिलने वाला है और 80 सॉन्ग्स जो है आप इसमें स्टोर कर सकते हैं। ये भाई ये अच्छा बन जाता है इसमें। अब बात करते हैं इसके बैटरी की, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो इसमें आपको 300 mAh की बैटरी मिलने वाली है, 9 दिन चलेगी। ब्लूटूथ कॉलिंग में ये 3 से 4 दिन चल जाएगी। तो यहाँ पे नॉइस ने काफ़ी अच्छा काम किया है इसके बैटरी को लेकर। अब बात करते हैं इसके ऐप नोटिफिकेशन की। तो यहाँ पे आपको सारे ऐप के नोटिफिकेशन मिलने वाले हैं, कॉल अलर्ट्स मिलने वाले हैं, और जैसे मैंने बताया इसमें आपको ब्लूटूथ कॉलिंग का सपोर्ट है, तो आप इसमें आंसर भी कर सकते हो कॉल और रिप्लाई भी कर सकते हो। तो यहाँ पे बहुत अच्छा काम कर रही है नॉइस स्मार्ट वॉच में। अब बात कर लेते हैं इस स्मार्ट वॉच की जो मेन चीज़ है, वो है प्राइस। क्योंकि प्राइस बहुत कंफर्टेबल रहनी चाहिए। तो इसमें सेल प्राइस आपकी 3,500 रुपये होगी, लेकिन नॉर्मली इसकी प्राइस जो होगी वो 4,000 रुपये होगी। तो अकॉर्डिंगली जो बजट आप इसे अफोर्ड कर पाएंगे। अब बात कर लेते हैं इस वॉच का जो कंक्लूजन है कि क्या हमें ये वॉच लेनी चाहिए। दोस्तों, आपको अगर ब्लूटूथ कॉलिंग चाहिए, आप बहुत ज़्यादा एक्टिविटीज़ करते हो, तो आप ये वॉच ले सकते हो। लेकिन अगर आप फिटनेस के लिए चाहते हो तो ये वॉच मैं आपको रेकमेंड नहीं कर सकता।